पैसे वाली गाड़ी में एक एडवांटेज है कि एकदम ही जीरो हो जाए, एकदम जीरो हो जाए ना तो बोतल लेके पेट्रोल पंप पहुंचा भैया। इसमें वो सीन नहीं है। सो दिस इज ऑल न्यू ई क्लास लॉन्ग व्हील। अभी लॉन्च हुई है, लाइक आज 17 है, 16 को लॉन्च हुई है। लेकिन गाड़ी जब खरीदने आ पाए ना, जितनी बार शोरूम जाएंगे उतनी बार दिमाग खराब होता है, उतनी बार। बिकॉज स्पेंडिंग सच अ ह्यूज अमाउंट के लिए क्या, थोड़ा और तसल्ली प्रेम भाई, तसल्ली में पागल हो गए। तसल्ली। तो अभी हम लोग का क्या भाई, इलेक्ट्रिक वाले पे दिल आ गया, क्योंकि देखो फ्यूचर तो इलेक्ट्रिक है और उसमें दिल्ली में रजिस्ट्रेशन फ्री है, प्लस सरकार 1.5 लाख का रिफंड दे रही है। दीज गाइस आर वेरी वेरी स्वीट। एक्चुअली इनका इवेंट चला था, कहते हैं आज इलेक्ट्रिक गाड़ी बाहर नहीं निकाल सकते, बट हमने कहा सर प्लीज इसकी टेस्ट ड्राइव दे दो। तो की बारी है, मैं ड्राइव कर सकूँ मैं। तो ये नाउ कम टू BMW शोरूम, बट यहाँ पे बहुत सारा है, यहाँ पे रॉयल एनफील्ड का भी है। एडवांटेज क्या है कि जो लखनऊ के शोरूम्स और यहाँ पे मतलब आपको गाड़ी की रेंज बहुत सारी मिल जाती है। लखनऊ में लिमिटेड गाड़ियाँ, यहाँ हर चीज़ है यहाँ पे। तो जब आप देख रहे हैं तो सब चीज़ देखो यहाँ गाड़ी देखने, बट उसके पहले तो बताएंगे कि कैसा रहा मर्सिडीज कूपे वर्सेज मर्सिडीज इलेक्ट्रिक। इमे की बात ही नहीं है, इलेक्ट्रिक ओनली। आप उस गाड़ी में बैठोगे आपको पता ही नहीं चलेगा उस गाड़ी में। तो लोग कहेंगे भाई जब पता ही नहीं चला तो फिर हम घर ही बैठेंगे, पता ही नहीं चला, घर बैठो अपने। रोड पे पता नहीं चल रहा है गाड़ी चल रही है। There is no engine, there are no pistons, there is no vibration, there are no moving parts। और भाई स्पोर्ट्स कार वाली फील, ओ गजब। प्रॉब्लम क्या है कि अभी जैसे मैं कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड कर पा रहा। अभी दिल्ली से कानपुर जाना है, अभी रास्ते में बंद हो गया तो कहाँ मैं ढाबे पे वो ढूंढता फिरूंगा, और रुक जाना यार। आई थिंक दे शुड गिव वन फ्री साइकिल विद इलेक्ट्रिक कार इन केस बैटरी खत्म हो जाए, ये उठा के निकल लो। सो द कार वी आर प्लानिंग टू बाय हमारे पीछे खड़ी है, हम दिखाएंगे नहीं, मैं कहता हूँ चेक देते हैं, फाइनल करते हैं। चेक लाओ जेब में भाई, ये है एक्सोर जो हम मन बना के है लेने का, लेकिन इसका कलर देखो यार। तो भाई बस ये या तो ये या तो ये या तो ये, अब इन दोनों में से फाइनल कर दिया है। तो दिस इज दी M स्पोर्ट। इसमें थोड़ा इंटीरियर भी पसंद नहीं आ रहा, इसका इंटीरियर थोड़ा बेज सा है, इसका इंटीरियर एकदम सेक्सी सा है। दिस इज द सेक्सी कलर, ये पसंद आ रहा है बहुत। पर वही है कि यार ये SUV है, कभी ऑफ रोडिंग करनी पड़ी, और ये सेडान है, बस यही दिक्कत है यार। हमने तो कौन सी अच्छी लग रही है? ओ भाई साहब, एक ये कार है, एक ये कार है। भाई क्या बताऊं, मुझे तो पता नहीं आ रहा कौन सी अच्छी लग रही है। हमने गाड़ी फाइनल कर रही है। अभी पॉइंट पे आपको पता सकता है कि या तो वो ये है या तो वो ये है, अब कौन सी पता नहीं। बस इसमें इंटीरियर्स पे बात आकर अटक गई थी कि देखो ये पसंद आ रहा था और ये वाला पसंद नहीं आ रहा था, तो या तो ये या तो ये। फाइनली द डिसीजन इज डन टुडे एंड आई एम सो हैप्पी। हम लोग जो चॉइस बना रहे थे इंटीरियर और एक्सटीरियर की, सर ने तो बिल्कुल वक्त बदल